આગામી તેર થી સોળ એપ્રિલ બે હજાર પચીસ દરમિયાન દિલ્હી ખાતે યશોભૂમિ એક્ઝિબિશન સેન્ટરમાં બિલ્ડિંગ મટીરીયલ્સનો ઇન્ટરનેશનલ એક્સપો વાઇબ્રન્ટ બિલ્ડકોન યોજાવા જઈ રહ્યો છે આ વાયબ્રન્ટ બિલ્ડકોન એક્સપોની પ્રી લોન્ચ ઇવેન્ટ આજે મોરબીના કેશવ બેન્કેટ હોલ ખાતે યોજાઈ હતી જેમાં ખ્યાતનામ બોલીવુડ અભિનેતા બિઝનેસમેન અને એક્સપોના બ્રાન્ડ એમ્બેસેડર તરીકે સુનિલ શેટ્ટી ઉપસ્થિત રહ્યા હતા આ એક્સપો 1.5 લાખ થી વધુ સ્થાનિક મુલાકાતીઓ 600 થી વધુ પ્રદર્શકો અને 100 થી વધુ દેશના 2000 થી વધુ આંતરરાષ્ટ્રીય ખરીદારો માટે એક શક્તિશાળી પ્લેટફોર્મ પુરું પાડે છે. એવું કે મેં ઇસમે બિલીવ કરતો હું અને મેરા માનના હે કે યે વાકય બહોત હી બડા હોગા. આપ દેખ રહે સારે એસોસિએશન્સ કે પ્રેસિડેન્ટ્સ પૂરી ટીમ યહા પર આય હુએ હૈ. હલ વો મટીરિયલ જો ઘર બનાને મે ઇસ્તેમાલ હોતા હૈ ઉસકે લોકો યહા પર આય હુએ હૈ. एक सोच है अच्छे लोगों की कि हम हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं आज भारत के प्रोडक्ट्स जो है वर्ल्ड के टॉप प्रोडक्ट्स में से हैं वो हम एग्ज़िबिट वहाँ पर करेंगे और इंटरनेशनली लोगों को बुलाने की कोशिश यही है कि एक्सपोर्ट ज़्यादा हो न कि इम्पोर्ट यही कि घर बनाए इंडियन प्रोडक्ट्स अहमदाबाद अरोडा मोरबी मोरवी टाइल्स सराउंड बहुत सारे मोरबी से तो मैं मैं खुद भी शौक था कि क्योंकि जब मैंने फैक्ट्रीज भी देखा तो लाख लाख स्क्वायर फीट दो दो लाख स्क्वायर फीट के फैक्ट्री फैक्ट्रीज एयर कंडीशन डस्ट फ्री जहाँ हमारे वार्डरूम्स बने या हमारे दरवाजे बने किचन बना वाकई बहुत ही अच्छा और एंड एंड एच वो आई प्राउड हु और ये भी कह सकता हूँ कि घर भी खूबसूरत बनाए इन प्रोडक्ट्स के वजह से एंड और कम्फर्ट भी था कि हमको दुनिया जाना ही नहीं पड़ा हमें यहीं सब कुछ मिल गया आई थिंक बिलकॉन में इंटरनेशनली वो लोग अपना uh, भी गुड्स एग्जीबिट करने आएंगे लेकिन साथ साथ हमें भी ये भी देखने मिलेगा कि दुनिया कहाँ जा रहा है तो हम एक ही जगह में कोशिश हमारी यही है कि uh, हमारे जो प्रोडक्ट्स है uh, हमारी इंडियन प्रोडक्ट्स है वो एग्ज़िबिट हो लेकिन लोगों को ये ध्यान में रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ की कमेटी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि क्वालिटी पे अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो आपकी कंपनी एक आपकी ब्रांड एक ब्रांड कभी नहीं बन पाएगी तो आई थिंक क्वालिटी कंट्रोल बहुत रहेगा यही नहीं कि यू नो विजय भाई जितेंद्र भाई ये चाहेंगे कि हम किसी को भी पैसे पे हम स्टॉल दे देंगे तो क्वालिटी चेक भी बहुत इम्पॉर्टेंट रहेगा वाइब्रेंट बिर, बिरकॉन एक छोटा सा हिस्सा है वाइब्रेंट इंडिया का और कोशिश यही है बनेगी कि यूनो तो दस उंगली अगर साथ में हो तो सही मिठियाँ बन जाए आप मोरबी के आप खुद जानते हो कि मोरबी में किस लेवल की प्रोडक्शन हो रही है हर चीज़ की प्रोडक्शन हो रही है तो आई थिंक मेन इंसेंटिव यही होगा कि भारत के बाकी स्टेट्स uh, के लोगों को ये देखना कि यार ये मोरबी में ऐसा क्या है जो uh, uh, उसके प्रोडक्ट्स इतने एक्सपोर्ट हो रहे हैं तो बेसिकली क्वालिटी और एक इंटेंशन की नहीं हम तो अच्छा बनाना चाहते तो आई थिंक ये एक इंक्रेजमेंट होगा तो मोरबी के प्रोडक्ट्स के साथ साथ भारत के सा, सारे स्टेटों के प्रोडक्ट्स को एग्जिबिट करना लोग बहुत अच्छे लगे मोरबी तो फिलहाल अभी मुझे देखना है मेरे मैं बेबी स्टेप्स कहूँगा अभी निकला ही हूँ बाहर तो लेटे लेटे देख रहा हूँ कि क्या हो रहा है बिल्डिंग होटल के ऊपर से भी देखा तो इंडस्ट्रीज ही इंडस्ट्री दिखाई दे रही है और छोटी मोटी नहीं बड़े इंडस्ट्रीज है आज ब्रांड्स भी देखते आ रहा हूँ होर्डिंग्स देखते आ रहा हूँ तो रिकलेक्ट करता जा रहा हूँ कि टेलीविजन पे मैंने ये देखा एयरपोर्ट पे मैंने ये ब्रांड देखा तो खुशी की बात है कि मोरबी जैसी जगह से इतने सारे ब्रांड्स हैं जो आई थिंक इंडियन इंडियन प्रोडक्ट्स को एक सही प्लेटफॉर्म फॉरेनर्स को आ, जो बाहर से आएंगे उनको एक दूसरा ऑप्शन एक ऐसा देश का जहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं जिसकी संस्कृति बहुत अच्छी है इसका सब कुछ अच्छा है पहली बार तो ख़रीदने आएंगे उसके बाद कोशिश हमारी यही रहेंगी कि टूरिज्म के चक्कर में भी वापस आ जाए तो आई थिंक बहुत सारे फ़ायदे हैं बाहर के लोगों के लिए हमारे लोगों के लिए कंस्ट्रक्शन मैं मेरा एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन कंपनी है जो मेरी बहन देखती है लेकिन मैं यहाँ आ, आ, आके उसे डेफिनेटली कहूँगा कि जाओ मोरबी और जो जो आप चाहते हो 100% यहीं के प्रोडक्ट से अपना अपना घर बनाओ और अपना अपना प्रोजेक्ट बनाओ और मैं बोलता नहीं हूँ मैं डिलीवर करता हूँ इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ और ना कभी बोलता नहीं तो थैंक यू जी।, जी लोकल फॉर लोकल इज हमेशा उन्होंने अच्छा ही कहा हुआ लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि क्वालिटी पर ध्यान दो बाकी हम आपको दूंगा आप क्वालिटी पे ध्यान दो और सच्चाई के साथ जो भी करना है करो विच इज मोस्ट इम्पोर्टेंट